ये व्हेल मछली पिछले 500 सालों से इन जंजीरों में कैद थी, क्योंकि उसने गलती से एक राजा के कुछ जहाजों को खा लिया था। लेकिन एक दिन एक मासूम लड़का उस मछली को रोते हुए देख लेता है और उसकी मदद करने का फैसला करता है। लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो इतनी मजबूत जंजीरों को कैसे तोड़ पाएगा। तभी उस लड़के को एक छींक आ जाती है, जिससे उसके दिमाग में एक आइडिया आता है। वो अपने जादुई गधे पर बैठकर उड़ने लगता है और उस व्हेल की नाक में चला जाता है। फिर वो गधा अपने पंखों से उसकी नाक में गुदगुदी करने लगता है, जिससे व्हेल मछली का सिर ऊपर उठ जाता है और उसकी सारी जंजीरें टूटने लगती हैं। जैसे ही व्हेल मछली छींकती है, उसके अंदर फंसे हुए सारे जहाज बाहर आ जाते हैं और व्हेल भी आजाद हो जाती है।